चिड़िया बहुत ही सीधी और शांत स्वभाव की थी, लेकिन कालू की पत्नी टूनी बहुत ही मक्कार और कपटी थी। लंबी बीमारी के बाद टुन्नू की माँ की मौत हो जाती है। माँ घर में मरी पड़ी थी और टूनी जायदाद की लड़ती है। सुन रहे टुन्नू, माँ जी खेत का बंटवारा किए बिना ही चल बसी, लेकिन तेरे भैया खेत का बंटवारा करना चाहते हैं। टूनी भाभी, आप ये क्या बोल रही हैं? अभी तक हम लोग एक साथ मिलकर फसल उगाते आए हैं, आगे भी हम दोनों भाई मिलकर खेती करेंगे। तब तक आप लोग कमेंट पे बताएं 500 डिवाइडेड बाय 2 कितने होते हैं। अरे आप लोग भी ना ये क्या बातें लेकर बैठ गए। माँ जी की बॉडी घर में पड़ी है और आप लोगों को बंटवारे की पड़ी है, तो इसमें क्या बुराई है टुनटुनी? हमारे बच्चे होंगे, परिवार बढ़ेगा, इसलिए मैं और तेरे जेठ जी नहीं चाहते कि आगे कोई झंझट हो। कल ही गाँव के पंचों को बुलाकर बंटवारा कर लेंगे। भाभी, पंचों को बुलाने की कोई जरूरत नहीं, आप और भैया हमें जो देंगे वो हमें मंजूर होगा। अगले दिन कालू कौआ एक खेत और घर अपने हिस्से में रख लेता है और पहाड़ी के पास वाला बंजर खेत टुन्नू को दे देता है। टुन्नू, तू आज से ही खेत में जाकर रहना शुरू कर दे, ये घर में अपने पास रखूंगा। हो गया बंटवारा, अब तू अपनी पत्नी को लेकर यहाँ से चला जा। ये देखकर टुन्नू टुनटुनी रोने लगते हैं। ठीक है भैया, हम यहाँ से जा रहे हैं, आपका फैसला हमें मंजूर है। टुनटुनी अपने पति के साथ खेत पर पहुँचती है। अब हम अपने खेत में क्या उगाएंगे जी? जेठ जी ने तो उपजाऊ खेत अपने पास रख लिया और हमें ये बंजर खेत दे दिया। टुनटुनी, तू चिंता मत कर, सब ठीक हो जाएगा। माँ ने एक बार मुझे बताया था कि पिताजी इस खेत में फूल गोभी की खेती किया करते थे, लेकिन जब से पिताजी की मौत हुई इस खेत में खेती ही नहीं हुई। मैं अब इस खेत को फिर से खेती लायक बनाऊंगा और फूल गोभी की खेती करूंगा। ठीक है जी, मैं आपकी हर फैसले में आपके साथ हूँ। समय गुजरने लगता है। टुन्नू चिड़ा अपने खेत की सफाई करके फूल गोभी के बीज को बो देता है, फिर उसमें अच्छी खाद और पानी डालता है। अच्छी देखभाल से जल्दी टुन्नू के खेत में फूल गोभी की फसल लहराने लगती है और लहराती फूल गोभी की फसल को देखकर दोनों पति पत्नी बहुत खुश थे। देख रही हो टुनटुनी, हमारे फूल गोभी की फसल कैसे लहलहा रही है। बस अब कुछ ही दिनों में ये बेचने लायक हो जाएगी। जल्दी वो दिन भी आ गया। टुन्नू चिड़ा फूल गोभी की फसल बाजार में बेच देता है और उससे मिले पैसों से वो अच्छी तरह अपनी जिंदगी बिताने लगते हैं। कुछ दिन इसी तरह गुजर गए। टुनटुनी 2 बच्चों की माँ बन गई। उधर कालू कौवे को शराब और जुए की लत लग जाती है। उसका घर और खेत सब बिक जाता है और वो गरीब हो जाते हैं। अब हम कहाँ जाएंगे जी? हम लोग तो घर से बेघर हो गए। हम दोनों ने टुन्नू और टुनटुनी के साथ बहुत बुरा किया, ये उसी की सजा मिली है हमें। अब तो हमारे पास कुछ भी नहीं बचा, ना घर ना खेत। अब हम लोग कहाँ जाएंगे, क्या खाएंगे? कुछ समझ में नहीं आ रहा है जी। तुम सही कह रही हो टूनी, पैसे की लालच में मैं इतना अंधा हो गया था कि मैंने अपने भाई से ही बेईमानी की। सोचता हूँ जाकर अपने भाई से माफी मांग लूं, लेकिन जाऊँ भी तो किस मुंह से। एक दिन टुन्नू चिड़ा अपनी पत्नी टुनटुनी के साथ बाजार जा रहा था, तभी उसकी नजरें भिखारी के जोड़े पर पड़ती है। अरे भैया भाभी, ये आप इस तरह रास्ते में भीख क्यों मांग रहे हैं? क्या बताऊं टुन्नू, मैंने तेरे साथ बेईमानी की थी, ये उसी की सजा भगवान ने मुझे दी है। तेरे जाने के बाद मुझे शराब और जुए की ऐसी लत लगी कि सारा घर बार उसी में बिक गया। दाने दाने को मोहताज हो गया था मेरे भाई। हर किसी का दरवाजा खटखटाया पर किसी ने मेरी मदद नहीं की। ऐसे में मैं क्या करता? भूखे पेट कितने दिनों तक जिंदा रहता? आखिर में मुझे भीख मांगनी पड़ी। टूनी चिड़िया के मुंह से तो कोई बात ही नहीं निकल रही थी। वो बहुत ही शर्मिंदा थी। भैया भाभी, मैं आप लोगों को इस तरह रास्ते पर भीख मांगते नहीं देख सकती। आप लोग हमारे साथ चले। हाँ भैया, टुनटुनी बिल्कुल सही कह रही है। हम दोनों भाई मिलकर फिर से पहले की तरह खेती करेंगे। टुन्नू अपने भैया और भाभी को लेकर अपने घर आता है और फिर से अपने भाई के साथ मिलकर फूल गोभी की खेती करके खुशी खुशी रहने लगता है।